हेलो फ्रेंड्स, वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ दुनिया की वो 3 जगह जहाँ पे बारिश सबसे ज़्यादा होती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मौसम नाम मेघालय की वह जगह है जहाँ सर्वाधिक बारिश होने की वजह से इस जगह का नाम दुनिया में सबसे ज़्यादा नमी वाली जगह के तौर पर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसका नाम दर्ज है। दूसरे नंबर पे आता है प्यूर्टो लोपास। प्यूर्टो लोपास कोलंबिया की वह जगह है जहाँ साल में 2 बार बारिश होती है। और तीसरे नंबर पर आती है हमारी क्रॉप रिवर, जो कि न्यूजीलैंड की है। इस नदी के आसपास के इलाके सबसे ज़्यादा नमी वाले क्षेत्र के रूप में जाने जाते हैं। यहाँ पर 11,516 मिलीलीटर की औसत बारिश होती है। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी, कमेंट में लिख के मुझे ज़रूर बताइए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।